तो सबसे पहले अपने जनरेटर को चालू करने के सबसे पहले क्या बोलते हैं भैया इसका, लाइन मीटर। अरे पहले बैटरी से इधर इसको क्या बोलते हैं बताओ ना इसको क्या? वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर। अच्छा, वोल्टेज चेक होता है इसमें। और यहाँ पे बैटरी फिटिंग हो रहा है जहाँ से सेल्फ स्टार्ट होगा, नहीं भैया? हाँ, हाँ, चलो। और इसका सेल्फ कहाँ है? ये सेल्फ स्विच है। ये सेल्फ स्विच है, जब तक चालू नहीं होगा तब तक दबा के रखना है उसको। हाँ, ओके। लीवर है ना, लीवर गिरा। अच्छा, तो ये दोनों लीवर को गिराना है? हाँ, एक के बाद एक गिराना है। ओके, ठीक है, चलो। अच्छा, इसको दबा के रखना है, दबाओ। हाँ घूमेगा, हाँ, उसके बाद लीवर गिराना है। इसको गिराना है एक बार। उसके बाद चालू होने